الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوة إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ وارتقي كما كنت ترتل في الدنيا إلى آخر الحديث اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم قابل احترام بزرگان محترم اور دینی بھائیوں شعبان المعظم کا مہینہ جو شروع ہو چکا ہے اور آج 10 تاریخ ہے شعبان کی اسلامی تاریخ کا استعمال کرنا یہ بھی فرض کفایہ ہے اور دینی مدارس کے اعتبار سے یہ شعبان المعظم کا مہینہ تکمیل نصاب کا مہینہ ہوتا ہے درس نظامی کے اعتبار سے عام طور پر دنیا بھر میں اور ہمارے ملک میں پڑوسی ملک اور بنگلہ دیش میں خاص طور پر شعبان کے مہینے کے اندر تکمیل بخاری کے جلسے ہوتے ہیں اور جلسوں کی غرض و غایت یہ ہوتی ہے کہ امت میں علم و آگہی اور دینی شعور کو بیدار کیا جائے چنانچہ آج جو عنوان اختیار کیا گیا ہے وہ اسی مناسبت سے ہے کہ حفاظت قرآن کا قدرت نظام یہ عنوان ہے آج کا کہ یہ کیسے ہے کب سے ہے اور کب تک رہے گا ظاہر بات ہے قرآن مجید اللہ کا کلام ہے فَإِنَّهُ كَلَامُ اللَّهِ وَخَرَجَ مِنْ قرآن اللہ کا کلام اور اللہ کے ذات اقدس سے نکلا ہوا ہے اور اس سے پہلے بھی جو آسمانی کتابیں گزری ہیں تورات زبور انجیل وغیرہ وہ آسمان سے اتری ضرور ہیں لیکن وہ کتاب اللہ تھی کلام اللہ نہیں تھی فرق ہے دونوں میں کتاب اللہ کا مطلب اللہ کی کتاب ضرور ہے اللہ نے لکھی لکھائی کتاب دے دیا جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات کی تختیاں دی گئی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی گئی لیکن قرآن کتاب اللہ بھی ہے اور کلام اللہ بھی ہے کتاب اللہ کا مطلب اللہ کی کتاب چنانچہ چار بڑی کتابوں میں سب سے بڑی کتاب قرآن ہے اور کلام اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اس کا تلفظ کیا ہے اللہ نے بولا ہے اللہ کے ذات اقدس سے نکلا ہوا ہے اسی لیے قرآن کو کلام اللہ کہتے ہیں سورہ قیامہ کی ابتدائی آیت آپ کے سامنے اس مضمون کے مناسبت سے تلاوت کی گئی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جب قرآن مجید نازل ہوتا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر میں ذکر فرماتے ہیں کہ جب قرآن اترتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ساتھ پڑھتے تھے اور ابن عباس کون ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ان کا نام تھا عبداللہ اور حضور کے حیات میں بالغ بھی نہیں ہوئے تھے یہ بھی آپ اندازہ لگا لیں خود انہیں کے الفاظ میں انہوں نے فرمایا وقت نا ہست الاحتلامہ کہ میں بالغ ہونے کے قریب تھا لیکن اللہ کا نظام دیکھیے مفسر قرآن بنے ہیں بڑے بڑے صحابہ تفسیر کے اس معیار کو نہیں پہنچے جہاں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے ہیں اور اس سے ہم سرپرستوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ابن عباس کو یہ مقام کیوں ملا ہے شرح بخاری نے لکھا ہے کہ دو وجوہات سے یہ مقام ان کو ملا یا تو خدمت کی وجہ سے یا ادب کی وجہ سے کہے کی وجہ سے خدمت یا ادب لہذا دونوں چیزیں اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے خدمت کی بھی عادت ڈالنا چاہیے بچوں کو چھوٹے بچوں کو بچپن ہی سے تاکہ بڑے ہو کر وہ خدمت کریں آج بہت سے مقامات پر دیکھا جاتا ہے کہ بوڑھا باپ
आटे की चक्की पर डब्बा लेकर जा रहा है और बेटे गेम खेलते हुए बैठे हैं मोबाइल के ऊपर। क्यों हुआ? हमने बचपन से बच्चों खिदमत की आदत नहीं डाली। और अदब, बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब। जो अदब वाला होता है बड़े नसीब का होता है, और जो बे अदब होता है उसको ऊंचे नसीब नहीं होते उसके। तो गर्ज़ है कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को मुफस्सिर कुरान और इस ऊंचे मकाम पर पहुंचने का जो वाक़या हुआ, कुतुब हदीस में लिखा है कि एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिंजा के लिए तशरीफ ले गए। वापस आने तक आपने देखा कि किसी ने वजू का लोटा भरकर रखा हुआ है बगैर बोले हुए। आपने फरमाया किसने रखा? इब्ने अब्बास ने फरमाया कि मैंने रखा है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए। और दूसरा वाक़या ये हुआ कि एक मरतबा आप अपने खाला हजरत मैमूना के घर आराम कर रहे थे। उस दिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़याम भी वहां था। फरमाते हैं कि घर इतना तंग था कि वो बिस्तर के ऊपर ऐसा खड़ा लेट गए थे और मैं आड़ा लेट गया था सराहने, इतनी छोटी जगह। और मेरा मकसद ये था कि मैं देखूं अल्लाह के नबी रात में क्या करते हैं। हालांकि छोटा बच्चा 9-10 साल का, लेकिन कितना ज़ौक। फरमाते हैं कुछ रात का हिस्सा गुजरने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे। फतवज़ा मिन शन्नि मुअल्लक, एक मशक लटक रही थी उससे आपने वजू किया और रकात बांधी नमाज की। इब्ने अब्बास फरमाते मैंने भी ऐसे ही किया, मैंने भी वजू किया और हुजूर के लेफ्ट साइड में आकर ठहरा बाईं जानिब ने। तो आपने पीछे से मेरा कान पकड़कर मुझको सीधे तरफ कर दिया अपने बराबर। फरमाते हैं मैं थोड़ा सा पीछे हटकर ठहर गया एक दो कदम, नमाज हो गई, मैंने भी नमाज पढ़ी। हुजूर ने पूछा कि इब्ने अब्बास मैंने तुमको मेरे बराबर खड़ा किया था, तुम पीछे क्यों हट गए? फरमा मेरी ये मजाल कि मैं आपके बराबर खड़ा हो जाऊं, यह है अदब। मैं आपके बराबर कैसे खड़ा हो सकता हूं पीछे? तो मुफसरीन ने और शुर्राह बुखारी ने लिखा कि इन दो मौके में से किसी एक मौके पर अल्लाह के नबी ने दुआ दी थी, या तो खिदमत से खुश होकर वजू का लोटा रखा था, या अदब की वजह से कि अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल किताब, ये दुआ दी आपने कि अल्लाह इस बच्चे को कुरान मजीद का इल्म सिखा। तो हजरत इमाम हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास इमामुल मुफसरीन बने हैं। तो वो इस आयत की तशरीह करते हुए इरशाद फरमाते ला तुहर्रिक बिलिसानक लितअजल बिही, कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल होता तो आप एक तो नुज़ूल वही का बारे गिरा, वही का थिक्ल बहुत बोझ होता था उसका, और साथ साथ पढ़ते भी थे। पढ़ने का मकसद यह था कि कोई एक आध जुमला जहन से निकल न जाए, याद रहे कुरान, ताकि मैं उसको मिनवान उसी तरह बयान कर सकूं। तो अल्लाह तबारक तआला को रहम आया और फरमाया कि मेरे हबीब तुम अपनी जुबान को हरकत मत दो, जल्दी जल्दी मत पढ़ो, लेता जल अभी कि तुम उसको अपने सीने में याद करने के लिए पढ़ो और जल्दी मत करो, पढ़ो मत। इन आलेना जमाहू व कुराना, उस कुरान मजीद को जमा करना फिर आपके जरिए से पढ़वाना और उसके मानी व मतालिब को बयान करना, ये सब हमारे जिम्मे है। तीन काम बतला इसमें अल्लाह ताला ने। इन आलेना जमा, कुरान को जमा करना यानी तहरीरी शक्ल में लिख कर, फिर आपके जरिए से उसको पढ़वाना और फिर उसके मायने व मतालिब को बयान करने, सब हमारे जिम्मे है। चुनाचे कुरान मजीद के बारे में यह जान लेना चाहिए कि रोज़ अव्वल ही से यह सिलसिला चल रहा है। जब वही इलाही नाजिल होती तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ साहबा को फरमाते कि इसको लिख लो। उस जमाने में कागज और कलम का तो रिवाज नहीं था। तारीख शाहिद है कि दरख्त के पत्तों पर, दरख्त की छालों पर, शानों की हड्डियों के ऊपर, कपड़ों के टुकड़ों पर कुरान मजीद लिखा जाता था। और अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कुरान के लिखने वालों की तादाद 17 तक बयान की है, और बाज़ लोगों ने 49 तक, बाज़ों ने तो 15 के नाम भी बयान किए। तो कुरान मजीद की हिफाजत का यह जरिया पहले से चला रहा है कि उसको लिखा जाता, फिर हुजूर के जरिए से पढ़वाना। चुनाचे कुरान मजीद के सबसे पहले कारी और हाफिज हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और उसके मानी व मतालिब को बयान करना। चुनाचे बुखारी शरीफ में किताब तफसीर के नाम से एक मुस्तकिल किताब है, एक हिस्सा है उसका, जिसमें कुरान मजीद के आयात के तफसीर को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, और खुद हमारे आका की जिंदगी कुरान मजीद की अमली तफसीर। तो ये कुरान का एजाज है। ये चुनाचे जगह जगह माशाल्लाह कुरान की हिफाजत के इंतजाम होते हैं, जलसे हो रहे हैं और छोटे छोटे बच्चे कुरान को याद कर रहे हैं। ये कुरान मजीद का मौजज़ा है, कुरान मजीद का मौजज़ा। अभी एक जलसे में गया था मैं, चार बच्चे हाफिज हो गए वहां पर, अल्हम्दुलिल्लाह चारों बच्चों ने एक बैठक में पूरा कुरान सुनाया है।
एक बैठक में। एक बैठक का मतलब नमाज के लिए उठते थे, इस्तिंजा के लिए, खाना खाने के लिए, और फिर कुरान मजीद पढ़ना शुरू। परसों एक सफर से आया, मैं तकरीबन 1:15 बज रहा था, हाउस के ऊपर अपने मदरसे में एक मदरिस एक बच्चे को लेकर कुरान सुन रहे। मैंने कहा इतनी रात, कहा कि ये बच्चे की ख्वाहिश है एक बैठक में कुरान सुनाना। अल्हम्दुलिल्लाह उसने कुरान सुना दिया। हम मसला पूछते हैं कि मौल साहब इन्ना आते ना कुल वल्लाह में नमाज होती है क्या? भाई नमाज तो होती है, लेकिन 10 साल पहले भी ये मसला आपने पूछा था, 10 साल में कोई तरक्की करके 4 सूरतें याद नहीं हुई क्या? तो कुरान मजीद के बारे में अल्लाह फरमाता हुआ लक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान को याद करने के लिए आसान कर दिया है कोई याद करने वाला। तो इन्ना अलैना जमअहु व कुराना, चुनाचे इससे पहले भी आसमानी किताब नाज़िल तौरात ज़बूर वगैरह, लेकिन फमा राउहा हक रियायतिहा, उन्होंने उस कुरान मजीद को ऐसे महफूज नहीं किया, उसकी रियायत नहीं की जैसे रियायत करने का हक था। चुनाचे कुरान के अलावा असली शक्ल में पूरी दुनिया में कोई आसमानी किताब नहीं मिलती। इंजील के 12 नुस्खे मिलते हैं, 12। अभी परसों एक जलसे में था, एक आलमदीन साथ में थे, वो बांग्लादेश गए। उन्होंने कहा कि आपके पास का कुरान कितने पारे का है? खास तौर से सवाल किया उन्होंने जलसे के चेयरमैन साहब से। पूछा क्या मतलब? नहीं, कहा कि 30 पारे के, 31 पारे का। कहा कि ऐसा क्यों पूछ रहे हैं आप, हमारे पास भी 30 पारे का है। कहा नहीं, इसलिए कि मैं ऐसे भारतवर्ष के अंदर रहता हूं कि वहां पर सूबा बदल गया तो धर्म भी बदल गया और भगवान भी बदल गया, इसलिए मैं आपको पूछ रहा हूं कि यहां आपके पास का क्या निज़ाम है कि नहीं? अपने पास कल्चर ही, हर 12 किलोमीटर के बाद नया धर्म, नए बुत, नए पूजा करने वाले उसके। उन्होंने खास तौर से पूछा तो ये कहने लगे कि ये कुरान मजीद के एजाज है, दुनिया के किसी कोने के अंदर आप चले जाइए, एक नुक्ते में उसके जेर जबर और पेश के अंदर तब्दीली नहीं मिलेगी। सऊदी में कुरान आप लेकर पढ़िए, वही कुरान, उतने ही पारे, उतनी सूरत, उतने रुकू। दुनिया के आखिरी कोने अलक्सा, अलास्का और फिजाई लैंड तक आप जाइए, वहां भी आपको कुरान मजीद के नुस्खे में जरा बराबर कोई तब्दीली नहीं आएगी। ये कुरान मजीद के एजाज। और अल्लाह तबारक तआला उसके बारे में फरमाते हैं इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने कुरान मजीद को नाजिल किया और हम ही उसके मुहाफिज हैं। एक जलसे में बिरादरान वतन की बहुत कसीर तादाद थी, पंडित भी आए हुए थे, उनके स्वामी वगैरह और गैर मुस्लिम भी सैकड़ों के तादाद में। उस वक्त अल्लाह ने तौफीक दी तो मैंने कहा कि कुरान मजीद को मिटाने की जो नाकाम कोशिश हो रही है ये पहले से थी, आज भी और सुबह क़यामत तक होती रहेगी, लेकिन कान खोलकर सुन लीजिए, पवित्र ग्रंथ कुरान मिटने के लिए नहीं आया, इसको मिटाने वाले मिट जाएंगे। कुरान का एजाज है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। स्वामी ने बाद में मेरी बात की तायीद की और उसको जरिया बनाकर उन्होंने कहा कि कुरान मजीद के जैसा संदेश देने वाला कोई पवित्र ग्रंथ इस पूरी दुनिया के अंदर नहीं है। और मुसलमानों को उसने एक बात अलबत्त कही कि तुम लोग भी उस पर अमल करो, गैर मुस्लिम हमको कह रहा कुरान पर अमल करने के लिए। अब हमें अपने गिरेबान में मुंह डालकर देखना है कि वाकई कुरान मजीद पर हमारा 100% अमल है क्या नहीं है। तो ये हिफाजत है कुरान का कुदरती निज़ाम। फिर अल्लाह ताला ने उसके अल्फाज की भी हिफाजत की। ये हुफ्फाज़ किराम अल्फाज की हिफाजत करने वाले होते हैं। कुरान का इतना बड़ा एजाज है कि कोई कागज़ का टुकड़ा, गत्ता, पुट्ठा अलग है, कोई हरज नहीं, आप उसको पकड़ सकते हैं। लेकिन वही जब कुरान मजीद के साथ मस होता है, नत्थी होता है और बाइंडिंग के अंदर कोई कागज़ या पुट्ठा कुरान के साथ मुंसलिक हो जाता है तो आप बगैर वजू के हाथ लगा सकते हैं क्या उसको? ला मस्सुहु इल्लल मुतहरून, न छुए उसको मगर पाक लोग, यानी नापाक हाथ भी नहीं लगा सकता, इतना एजाज कुरान मजीद का बढ़ गया। मानी व मतालिब उलमाए किराम को अल्लाह ताला ने खड़ा किया, हर जमाने में उसकी हिफाजत हो रही है। तफसीरी रिवायात या उलमाए किराम, चुनाचे इल्म तफसीर के लिए 15 किस्म के उलूम का होना जरूरी है और उसके बाद आदमी तफसीर का अहल बनता है। तो कुरान मजीद का एजाज है। अपने मदरसे के अंदर एक मरतबा 6 साल का बच्चा कारी कलीम साहब का, आजकल वह हैदराबाद में है, 6 साल का बच्चा अपने घर के अंदर माँ के पास उसने पूरा कुरान मजीद हिफ्ज किया था, किसी मदरसे में और मकतब में जाकर नहीं। हजरत मयूसुन्ना रहमतुल्लाहि ताला अलैह उस वक्त बॉम्बे के अंदर जेर इलाज थे, हम लोग कुछ गए, कहा कि हजरत एक छोटा बच्चा 6 साल का मुकम्मल हाफिज कुरान बन गया और हमने एक जलसा रखा है, हमारी ख्वाहिश है कि आप वहाँ तशरीफ लाएं और अजमत कुरान के मुतालिक कुछ बातें आप हमको समझाएं। बहुत खुश हो गए और ये जुमला फरमाया कि आपने बड़ा अच्छा काम किया है कि लोग क्रिकेट में जीतने वाले का इस्तकबाल करते हैं और डांस में, नाच में गाने वालों का इस्तकबाल करते हैं, आपने हाफिज कुरान के इस्तकबाल का प्रोग्राम रखा, मैं जरूर आऊंगा, मगर डॉक्टर ने इजाजत नहीं दिया, तबीयत नासाज थी।
अपने खलीफा मौलाना मसर साहब को भेजा और मदरसे में एक बहुत बड़ा जलसा हुआ था। 6 साल का बच्चा इतना बेहतरीन कुरान पढ़ता था और जहां से चाहे आप उसको पूछ लीजिए, किसी मदरसे में नहीं गया। उसके माँ तजवीज़ से कुरान पढ़ते थे, उनके बाप हाफिज़ और क़ारी हैं। 6 साल के बच्चे ने कुरान को याद किया, ये कुरान मजीद का मौजज़ा है। अल्लाह फरमाते हैं नाना नज़ल ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने कुरान को याद नाजिल किया और हम ही उसके मुहाफिज़ हैं। तो ये दीनी मदारिस पूरे दुनिया भर में सैकड़ों बच्चे हाफिज़ कुरान हो रहे हैं, क्या ये कुरान को सीनों से मिटा सकेंगे? कागज़ का कुरान हो सकता है छीन लिया जाए? जैसा कि तातारियों के कब्जे के बाद कई कुतुब खानों को दरिया बुर्द कर दिया गया था, लेकिन सीनों से कुरान मजीद को नहीं छीना जा सकता। रूस जहां पर 70 साल तक इस्लाम के ऊपर पाबंदी थी, 1996 के अंदर रियाज में आलमी कॉम्पिटिशन हुआ था हिफ्ज़ कुरान का, वर्ल्ड लेवल का मुकाबला, उसमें 2 बच्चे रूस के दर्जेवल से कामयाब हुए हैं, जहां कुरान के ऊपर 70 साल से पाबंदी थी। समझ में आ रही बात? कुरान का और अल्लाह का नाम लेना मौत को दावत देना था, लेकिन वो छोटे बच्चे माशाल्लाह पूरे दुनिया के मुकाबले में हिफ्ज़ कुरान के अंदर दर्जेवल से कामयाब हो गए। तो इंटरव्यू लेने वाला उनसे पूछ रहा था, अल मुजतमा एक अखबार निकलता है कोयस, उसमें एक खबर छपी हुई थी अरबी का अखबार, कि कैफ हफिज तुमुल कुरान, तुमने कुरान कैसे याद किया, जबकि वहां तो कुरान का नाम भी नहीं ले जा सकता था, पाबंदी थी। अंदाजा लगाइए कुरान पर कितनी बड़ी पाबंदी थी वहां, कि हमारे हजरत पीर साहब दामद बरकातुम एक मरतबा तशरीफ ले गए तो खूबसूरत नौजवान बच्चे आए, हजरत फरमाते उनकी जुबान हमको नहीं आती थी और हमारी जुबान उनको नहीं आती थी, दरमियान में एक ट्रांसलेटर था मुतरजिम, कहा कि हमारे अम्मी आपसे मिलना चाहते हैं। जब उनको पता चला कि पड़ोसी मुल्क के कुछ ऐसे मुसलमान दीनदार लोग आए हैं मिलना चाहते हैं, हजरत फरमाते हैं कि मैं गया तो चारपाई के ऊपर एक नहायत कमजोर बूढ़ी खातून लेटी हुई थी, वो उठ भी नहीं सकती थी। उनके बच्चे करीब गए और कहा कि आए हैं, तो फरमाया इनसे कहो कि इनके पास कुरान है क्या। तो हजरत फरमाते छोटा कुरान मैं अपने हमेशा जेब में रखता था सफर में तिलावत वगैरह करने के लिए। मैंने कहा कि हाँ कुरान है मेरे पास। वो कुरान निकालकर मैंने बताया तो बड़ी भी आंखों से लगाकर उसको चूमने लग गया, रोने लग गई। हजरत फरमाते मैंने उनके बच्चों से कहा क्या किस्सा है, क्या ऐसा समझ में आया? तो बच्चों से उनके माँ ने कहा कि आज मैंने 40 साल के बाद कुरान के नुस्खे को देखा है, 40 साल के बाद। यहां पर कुरान मजीद के ऊपर पाबंदी थी, बोल नहीं सकते थे, नाम नहीं ले सकते थे, उस माहौल के अंदर ये कुरान का एजाज देखिए। रियाज के मुसाबिके में वहां के 2 बच्चे दर्ज अव्वल से कामयाब होते हैं और इंटरव्यू लेने वाला पूछ रहा कैफ हफिज तुमुल कुरान, तुमने कुरान कैसे याद किया? हाफिज नाफी गुरना बिदुल बैत, घर के तहखानों के अंदर हमने कुरान याद किया है। खंडर कब्रस्तान के अंदर जाते, कोई बूसीदा कब्र में छुपकर कुरान याद करते, इस तरह हमने कुरान को याद किया। तो ये कुरान मजीद का एजाज है, अल्लाह तबारक तआला उसके मुहाफिज हैं। और जहां साहबे किराम के अंदर खुद बीर मौना का वाकिया, रोंगटे खड़े करने वाला, कुछ मुशरिकीन ने हुजूर से फरमाया था कि कुरान के पढ़ाने के लिए कुछ लोगों को भेजो, मशहूर वाक्य किताब हदीस के अंदर मौजूद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 कुर्रा की जमात भेजी। उस जमाने में हाफिज साहब नहीं कहते थे बल्कि हाफिज कुरान को मुकरी कहते थे या कुर्रा कहते थे, कुल नुकाना कुर्रा, यानी हाफिज कुरान को कुर्रा कहा जाता था। 70 अफराद की जमात भेजी, उन्होंने धोखा देकर सबको शहीद किया, सिर्फ 1 बचे थे उसके अंदर। इतना गम हुआ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि कई दिनों तक फजर की नमाज में आप कुनूत नाज़िला पढ़ते थे उस सदमे की वजह से। फिर हिफाजत कुरान के लिए अल्लाह तबारक ने जमात खड़ी की, कई साहबा हाफिज कुरान थे, मर्द तो थे ही, औरतें हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत हफ्सा, हजरत उम्मे सलमा, हजरत उम्मे वरका बिनत नौफल, ये सब के सब हाफिज कुरान थे। अबू दाऊद में इनके नाम आए हैं हिफाजत कुरान का ये निज़ाम। और फिर माजी करीब के अंदर आप देखिए हमारे अकाबरीन के अंदर कैसे कैसे लोगों ने हिफ्ज कुरान किया है, और कुरान मजीद की अजमत को आप समझिए। लोग समझते हैं हाफिज कुरान होने के बाद उसकी ज़िंदगी का कैसा, माश का कैसा, मुस्तकबिल का कैसा, लेकिन माशाल्लाह अल्लाह तबारक तआला रज़्ज़ाक है। रोटी का इल्म से कोई ताल्लुक नहीं है, अगर रोटी का ताल्लुक इल्म से होता तो जाहिल सारे मर जाते थे भूखे, लेकिन आजकल तो रिक्शा मारने वाले भी और चाय बेचने वाले भी ऊंचे ऊंचे ओहदों पर पहुंचते हैं, तो फिर तालीम से रोजी रोटी का क्या ताल्लुक है? नहनु कसमना बैनु मईशतुम फिल हयाति दुनिया, हमने सामान्य जिंदगी और ऐश उनके दरमियान में तकसीम कर दिया। चुनाचे हुज्जतुल इस्लाम हजरत नानुती रहमतुल्लाह तआला अलैह सफर हज के लिए निकले, मुल्क तकसीम नहीं हुआ तो उस वक्त का वाकया है, कराची से वहां के बंदरगाह से बहरी जहाज में सवार हो गए।
और प्रोग्राम ये था कि पहली तरावी हरम शरीफ के अंदर होगी, लेकिन उस जमाने में ऐसे जहाज कहाँ थे, हवाई जहाज भी थे उतना आम नहीं थे, और पानी की कश्तियां चलती थी, हवा मुआफक रही चली, और जहां हवा उल्टी हो गई समुंदर में पड़े रहे, बाज मरतबा 6-6 महीने लग जाते थे पूरा आज होने तक। चुनाचे रमजान शुरू हो गया, 400 आदमी थे उस जहाज के अंदर। हजरत ने फरमाया कोई हाफिज कुरान है क्या, देखिए रमजान शुरू हो गया है, अब तरावी कुरान मजीद की तिलावत उसके अंदर होगी मुकम्मल, अलम तरह से पढ़ने के बजाय एक भी हाफिज कुरान नहीं मिला। हजरत फरमाते पहला दिन तो हमारा अलम तरह से तरावी हमने पढ़ ली, अगले रोज से अल्हम्दुलिल्लाह दिन भर में एक पारा मैं याद करता और शाम को तरावी में सुनाता था। एक महीने के अंदर हाफिज कुरान, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने कुरान को नाजिल किया और हम ही उसके मुहाफिज हैं। हजरत सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह तआला अलैह, ज्यादा दूर की बात नहीं है, मेरे उस्ताद, उनके शागिर्द भी थे और उनके खलीफा भी थे, दरमियान में एक ही वास्ता है। ये जेल के अंदर थे अपने उस्ताद मोहतरम हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह तआला अलैह के साथ, ऐसी दर्दनाक तकलीफ और ऐसी सजाएं दी हैं कि हम उसको सुन भी नहीं सकते। उस दरमियान में रमजान आया जेल के अंदर, कोई हाफिज कुरान नहीं था। हजरत मदनी रहमतुल्लाह तआला दिन भर में कभी पौन पारा कभी एक पारा याद करके तरावी के अंदर कुरान मजीद सुनाया करते थे अपने उस्ताद के ख्वाहिश पर। उफ, मेरा पहला रमजान बगैर कुरान मजीद के सिर्फ अलम दरा से हो रहा है। चुनाचे हजरत शेख हिंद रहमतुल्लाह अलैह को वो मलफूज आब जर से लिखे जाने के लायक है। जब जेल से वापस आए तो फरमाते भी अपने जेल की जिंदगी में रात दिन ये गौर व फिक्र करता था कि मुसलमानों के जवाल के क्या असबाब हैं, मुसलमान तनज़ुल का क्यों शिकार हो रहे हैं, इनके रफातें वजमतें क्यों खत्म हो रही हैं, रात दिन गौर करता रहा। बहुत सोचने के बाद अब जेल की जिंदगी में दो बातें मेरे समझ में आई हैं, एक तो कुरान से दूसरी दूरी और दूसरा आपस का इख्तलाफ। फरमाया कि आइंदा अगर अल्लाह ताला मुझको जिंदगी बाकी रखे कुछ मौका दे दे तो इन्हीं दो कामों के लिए मैं अपनी जिंदगी को वक्फ कर दूंगा, कुर्बान कर दूंगा, कुरान से दूरी और आपस का इख्तलाफ। चंद महीने रहे और उसके बाद आपकी वफात हो गई है, लेकिन इससे उम्मत को एक सबक मिला कि यह कुरान मजीद का मौजजा है, अल्लाह तबारक ताला ने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली। अब हमारी अपनी जिम्मेदारी यह है कि हम उसकी तिलावत करें, उसको पढ़ें समझें और कुरान मजीद के तकाजों पर हम अमल करने वाले बन जाएं। चुनाचे कुरान का एक मौजजा अल्लाह इब्न जौजी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, उनकी किताब है किताबुल अस्किया, उसके अंदर लिखते हैं कि मोहम्मद इब्न उबै अस-सिर्री एक नाम है ये, वो फरमाते मेरे चचा हमेशा मुझको डांट डपट करते थे कि तो हाफिज कुरान नहीं है, तुझे हिफ्ज करना चाहिए था, तो सिर्फ आलिम है तो उन्हें हिफ्ज क्यों नहीं किया, इस तरह बहरहाल डांट डपट पड़ती, तो बार बार उनके जजर तौबियत से मैं तंग आ गया। मैंने तय कर लिया कि इंशाल्लाह मैं भी हाफिज कुरान बनूंगा, चुनाचे अपने आप के कमरे के अंदर बंद कर दिया, तारीख का हवाला देकर मैं बात अर्ज कर रहा हूं, और 3 दिन तक बाहर नहीं निकला मैं कमरे के, और 4थे दिन जब निकला तो मैं हाफिज कुरान था। कितने दिन में? 3 दिन में। हमको दुआ कुनूद याद नहीं है अभी, क्योंकि हमारे अंदर दिलचस्पी ही नहीं है। साहबे किराम ने कब पढ़ा था कुरान को? फीकी बेरे सिन्न ने, बड़ी उम्र के अंदर। अल्लाह के नबी पर कुरान नाजिल होना शुरू कब से हुआ जी? 40 साल की उम्र से। पहली वही आप पर गारे हिरा में जब नाजिल हुई तो 40 साल की उम्र में थे ना, आप नबूवत कब मिली? और उसके बाद साहबे किराम ने बड़ी उम्र के अंदर कुरान मजीद को पढ़ा और सीखा। आज हम कहते हैं कि शर्म आती है, मुल साहब बोले मोबाइल सीखने में शर्म नहीं आ रही और कुरान के सीखने में क्या शर्म आ रही? कम अज कम इतने सूरतें तो दुरुस्त कर लीजिए कि जिसकी वजह से हमारी नमाज सही हो सके। 4 सूरतें किसी हाफिज कुरान के पास बैठकर। तो मोहम्मद इब्न उबै अस-सिर्री फरमाते हैं मैं 3 दिन के बाद निकला तो हाफिज कुरान था। शायद दुनिया में किसी ने ऐसा कारहाए नुमाया जिसको हम कारनामा कहते हैं अंजाम नहीं दिया होगा, मगर खुद ही कहते हैं कि मैंने अकलमंदी का भी एक अजीब काम किया और बेवकूफ़ी का भी एक अजीब काम मैंने किया है। अकलमंदी तो ये थी कि 3 दिन में पूरा कुरान मजीद याद किया, और बेवकूफ़ी ये हुई कि मैंने एक मरतबा आईना देखा तो देखा कि मेरी दाढ़ी बहुत बढ़ गई है और बात को काफ़ी लंबे हो गए, तो मैंने सोचा कि एक मुट्ठी रखना वाजिब है, एक मुट्ठी दाढ़ी रखना वाजिब है, और अपनी अपनी मुट्ठी जिसकी दाढ़ी है उसकी, वरना फिर लोग क्या करते हैं बाज़ मरतबा दाढ़ी अपनी और मुट्ठी बच्चे की उसका एतबार नहीं है। तो फरमाते मैंने दाढ़ी पकड़ी अपने और आईने के सामने खड़ा हो गया। अब कैंची लेकर काटना चाह रहा था तो बजाय नीचे के ऊपर से कैंची चला दिया मैंने। किताब में लिखा यह वाक्य। फरमाते हैं कि मैंने बेवकूफ़ी का ऐसा काम किया शायद किसी ने नहीं किया होगा, हमने इतना ही पढ़ा था आगे,
उसके आगे हमारे हजरत पीर साहब दामद बरकातम लिखते हैं, अल्लाह ने बतला दिया कि कुरान मजीद का जो आपने 3 दिन में हिफ्ज किया था ये आपका कमाल नहीं है, कुरान मजीद का मोजेजा ही, कुरान मजीद का मोजेजा है, आपका कमाल नहीं है इसमें 3 दिन में जो आपने कुरान मजीद को याद किया, और बेवकूफ़ी आपने जो की ऊपर से दाढ़ी काटी, यही बतलाने के लिए अल्लाह तबारक तआला ने शायद उनसे अमल करवाया कि कुरान मजीद की हिफाजत और उसको राजी रखना बाकी रखना ये हमारे अपने जिम्मे है। वहां से बटन नहीं, इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने कुरान मजीद को नाजिल किया और हम ही उसके मुहाफिज हैं। यही वजह है कि माशाल्लाह जगह जगह जलसे, और आज कर्नाटक में सफर है मेरा जुमा के बाद, आपको सुनकर खुशी होगी, ऐसे मदरसे के अंदर जहां माशाल्लाह 6 लड़कियों ने मुकम्मल कुरान मजीद हिफ्ज किया है, तालिबात ने, लड़कियों ने, ये कुरान मजीद का मौजजा है। लिहाजा अपने आप को हम कुरान मजीद से वाबस्ता करें। आइंदा कल इंशाल्लाह अपने मदरसे के अंदर जलसा होगा, हजरत मौलाना कारी रशीद अहमद साहब तशरीफ ला रहे हैं, दुआ के बाद या दुआ के पहले उसका ऐलान होगा। यहां पर भी 21 तलबा ने अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद हिफ्ज किया है और 28 तालिबात ने आलिमा की सनद मुकम्मल की। आज के हालात के अंदर दीनी तालीम की अहमियत इतनी ज्यादा हो गई है जो पहले कभी नहीं थी, क्योंकि हमको मुर्तद बनाने का मिशन इन्होंने शुरू कर दिया है अपने तौर पर, वो कोशिश कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को फूकों से बुझा दे। वल्लाहु मुतिम्मु नूरी वलो कई हल काफिरून, अल्लाह अपने इस नूर को गालिब करके रहेगा अगरचे मुशरिकीन कितना ही नागवार क्यों ना गुजरे। ये कुरान मजीद का मौजजा है, छोटे छोटे बच्चों को कम अज कम 10-10 सूरतें याद दिलाइए, कुरान मजीद पढ़ाइए, जब बच्चे बोलने के लायक हो जाएं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का नाम कलेमा ये उनको सिखाइए। अभी जलालाबाद के एक बुजुर्ग 65 साल की उम्र में उन्होंने कुरान मजीद हिफ्ज किया था, 65 साल की उम्र में, तो ये कुरान का मौजजा है। अल्लाह तबारक तआला हमें उससे अकीदत और मोहब्बत और उसको अपने जिंदगी के अंदर लाने की तौफीक अता फरमाए। कुरान के हुकूक पिछले जुमा में कुछ अर्ज किए गए थे, आखिरी बात कि कुरान का एक हक ये है कि उसको रत्तिलिल कुरान तरतील तरतील के साथ पढ़ना चाहिए। तालीम बालगान का निज़ाम होना चाहिए, अपनी मस्जिद के अंदर था और हमने बहुत कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह एक बैच ऐसे निकली जिन्होंने कुरान को बड़े अच्छे अंदाज में पढ़ा, बाद में फिर 4 रहने लगे, फिर 2, और बाद में सिर्फ मुदर्रिस ही थे, कोई भी नहीं था उसमें। जैसे एक मस्जिद के वाकये के अंदर इमाम साहब कहने लगे कि भाई फजर में कोई भी नहीं आ रहा है, अगर तुम लोग आते हैं तो ठीक, नहीं तो मैं दूसरी मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ूंगा। शहर का वाकया अर्ज कर रहा हूं, इन तमाम हालात के बाद उम्मत की गफलत का यह मामला। तालीम बालगान भी होना चाहिए हर जगह मस्जिद में होना चाहिए, जो अहलुल्लाह उलमा से कुरान से लगकर रहेंगे अल्लाह तबारक तआला उनकी हिफाजत फरमाएगा, वरना फितने के दौर में अपने ईमान की बका मुश्किल है। अल्लाह ताला हम तमाम को फहम व फरासत नसीब फरमावे। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।